हेलो दोस्तों, मैं मुकेश कुमार सिविल इंजीनियर। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो ब्रिक वर्क कंप्लीट होने के बाद प्लास्टर शुरू करते हैं तो उससे पहले कौन कौन सी चीज़ों का कंप्लीट होना ज़रूरी है और कौन कौन सी इम्पोर्टेंट चीज़ें जो हम लोग को ध्यान में रखना है ताकि प्लास्टर करने समय हम लोग को प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और एंड तक बने रहें। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी ताकि आप प्लास्टर वर्क कंप्लीट अच्छे से कर पाए। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इस रूम का ब्रिक वर्क कंप्लीट हो चुका है और इसमें आपको प्लम्बिंग का काम और इलेक्ट्रिक का काम भी नज़र आ रहा होगा। तो ये इलेक्ट्रिक और प्लम्बिंग का काम कंप्लीट होने के बाद फिर हम लोग प्लास्टर वर्क शुरू करते हैं। तो इसमें हम लोग को ये पता रहता है कि आउटर वॉल में हम लोग को जो प्लास्टर करना रहता है वो 18 mm का थिकनेस प्लास्टर में रखना पड़ता है और जो इनर वॉल रहता है उसमें हम लोग 12 mm का थिकनेस रखते हैं। लेकिन एक और ज़रूरी चीज़ होती है कि जो हम लोग का पार्टीशन वॉल रहता है, जो हम लोग का इनर वॉल रहता है, जैसे कि ये जितने भी पार्टीशन वॉल आपको नज़र आ रहे हैं, इसमें जो प्लास्टर का थिकनेस वेरी करेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये जो फेस है दीवार का, इसमें जो चिनाई की गई है वो साहुल मतलब प्लम्बॉब के मदद से इसको दीवार को चिनाई किया गया है। और जस्ट इसी के ऑपोजिट फेस जैसे आप देखिएगा तो इसमें जो लेयर ऑफ कोर्स होंगे वो आपको इक्वल नहीं नज़र आएंगे। ये थोड़ा से बाहर बाहर की ओर प्रोजेक्शन रहता है और इस तरफ हम लोग दीवार को साहुल करके नहीं मिलाते हैं, हम लोग जस्ट जो इसका फेस रहता है इस तरफ मिलाते हैं। इसलिए इसका लेयर ऑफ कोर्स आपको बहुत ही यूनिफॉर्म मिलेगा देखने को। सेम जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये सामने वाला जो दीवार है इसको साहुल की मदद से चिनाई किया गया है, जो कि हम लोग प्लम्ब कहते हैं। तो इसका जो यूनिफॉर्म शेप आपको नज़र आ रहा होगा। जस्ट इसका जो ऑपोजिट फेस मैं आपको दिखाऊंगा तो ये सिमिलर नहीं दिखेगा आपको। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसका प्रोजेक्शन बाहर की तरफ निकाला हुआ है, तो इस तरफ दीवार के ऑपोजिट फेस में साहुल की मदद से मिलाया नहीं जाता है, इसीलिए ये इस तरह से दिखता है। तो इसमें प्लास्टर करने में क्या डिफरेंस है कि जब हम लोग ऑपोजिट फेस में प्लास्टर करते हैं तो इसका जो मिनिमम थिकनेस ऑफ प्लास्टर रखते हैं वो 15 mm रखते हैं। 15 mm से कम आपको इसका थिकनेस नहीं रखना है। और जो इसका जो फेस दीवार रहता है, जो फेस वॉल रहता है, तो इसमें हम लोग 12 mm का प्लास्टर वर्क करते हैं। तो ये डिफरेंस होता है। जो भी फेस वॉल रहता है जिसको हम लोग प्लम्ब की मदद से मिलाते हैं वो 12 mm का थिकनेस प्लास्टर करना ज़रूरी है और जस्ट इसके ऑपोजिट जो ऑपोजिट फेस वॉल रहता है वो 15 mm थिकनेस हम लोग को करना है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट चीज़ ये है कि जब हम लोग प्लम्बिंग, जैसे कि यहाँ पे आप ये किचन है, किचन में आप प्लम्बिंग देख पा रहे हैं किया गया है और जस्ट उसके ऊपर आप देख पा रहे हैं इलेक्ट्रिकल का भी काम कंप्लीट हो चुका है। तो प्लास्टर करने से पहले आपको क्या करना है कि जितने भी आपको दीवार अंदर में अगर आप शुरू कर रहे हैं प्लास्टर वर्क, तो जितने भी दीवार है उसको 10 to 15 डेज पहले से ही आपको बहुत अच्छे से क्यूरिंग करना है। क्यूरिंग करना बहुत ज़रूरी है ताकि जब हम लोग प्लास्टर करते हैं तो प्लास्टर अच्छे से हो सके। उसमें जो प्लास्टर में जो सीमेंट का वाटर सीमेंट रेशियो रहता है उसको वो सोख ना ले जो वॉल हम लोग का, और प्लास्टर टाइट होके वो प्लास्टर गिर ना जाए, इसीलिए हम लोग को क्यूरिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं जितने भी पार्टीशन वॉल है उसको आपको अच्छे से क्यूरिंग करना है 10 to 15 डेज। इनफैक्ट जब आपका प्लास्टर शुरू होने वाला है तो उस समय भी आपको अच्छे से उसके 2 दिन पहले पूरे घर के दीवारों को अच्छे से भिगाना है और जिस रूम में आप शुरू करेंगे अपना प्लास्टर उस रूम को भी अच्छे से क्यूरिंग करना है। क्यूरिंग कंप्लीट होने के बाद सबसे पहले तो सीलिंग वर्क, जैसे कि आप देख पा रहे हैं सबसे पहले सीलिंग का काम शुरू किया जाता है और सीलिंग का काम करने के बाद फिर धीरे धीरे वॉल का काम शुरू होता है। तो आपको फ्रेम स्ट्रक्चर में ये ध्यान में रखना है कि जितने भी जॉइंट्स है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये जो बीम के बाद जो आपका ब्रिक वर्क किया गया है, जो ब्रिक वॉल है, वो बीच में ये जो जॉइंट्स जा रहे हैं,
जैसे कि मैं अपने फिंगर से दिखा पा रहा हूँ, ये जो जॉइंट्स जा रहे हैं और फिर कॉलम और ब्रिक वॉल के बीच में भी ये जो जॉइंट्स है, इसमें आपको चिकन मेश या फिर फाइबर मेश का इस्तेमाल करना है। मैं आगे अपने वीडियो में बताऊंगा कि चिकन फाइबर मेश मैंने इस्तेमाल किया है अपने स्ट्रक्चर में, तो फाइबर मेश का इस्तेमाल करके आप किस तरह से प्लास्टर करते हैं। ये बहुत ही ज़रूरी है अपने जॉइंट्स में देना। और जितना भी कंड्यूट्स है, जो कि इलेक्ट्रिकल कंड्यूट्स देख पा रहे हैं, प्लम्बिंग का कंड्यूट्स देख पा रहे हैं, इसमें भी आपको फाइबर मेश अच्छे से पेस्ट करके फिर प्लास्टरिंग का काम शुरू करना है। इसमें क्या होता है, जो भी क्रैक्स आते हैं फ्यूचर में, वो आने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। और आगे मैं आपको हर एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस तरह से फाइबर मेश को लगाया जाता है जॉइंट्स में। उसके बाद फिर उसमें 1:1 का रेशियो, जैसे कि हम लोग अभी मैंने बताया कि जो आपका फाइबर मेश लगाया जाएगा, उसमें बहुत सारी बातें ये निकल कर आती है कि लोग कहते हैं कि फाइबर मेश चिपकता नहीं है, वॉल में निकल जाता है, प्लास्टर सही से नहीं होता है। तो मैं बता दूं कि जब आप फाइबर मेश या चिकन मेश को पेस्ट कर रहे हैं जॉइंट्स में, तो उसमें आप 1:1 1:1 का सीमेंट और सैंड का रेशियो विथ प्रॉपर वाटर मिक्स करके आप पेस्ट बनाइए और उसको आप अप्लाई कीजिए। वो अच्छे से चिपक जाएगा, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से हम लोग इस प्रोसेस को करेंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इस वीडियो में फाइबर मेश का इस्तेमाल किया जा रहा है, और जितने भी जॉइंट्स है, चाहे वो कॉलम और वॉल के बीच में जॉइंट्स हो, या फिर आपका बीम या वॉल के बीच में जॉइंट्स हो, या कंड्यूट्स जितने भी गए हैं, चाहे वो इलेक्ट्रिकल का कंड्यूट्स हो या फिर प्लम्बिंग का कंड्यूट्स हो, सारे जगह पे आपको फाइबर मेश का इस्तेमाल करना है। फाइबर मेश का इस्तेमाल करने के लिए जो आपका मोटार रेशियो रहेगा, वो 1:1 का रेशियो रहेगा, जो कि 1:1 का रिच रेशियो हम लोग अप्लाई करेंगे, तभी फाइबर मेश अच्छे से पेस्ट हो पाएगा। और इसमें जो 1:1 का रेशियो है, वो सैंड और सीमेंट का 1:1 का रेशियो हम लोग रखेंगे, और प्रॉपरली हम लोग को फाइबर मेश अप्लाई करना है। इस बात का आपको ध्यान में रखना है कि जो भी फाइबर मेश रहेगा, वो हर एक जॉइंट्स टॉप से लेकर बॉटम तक आपको अप्लाई करना है, कहीं भी छूटना नहीं चाहिए। ये सारी चीज़ें को ध्यान में रखते हुए ही प्लास्टरिंग करवाना है। अगर आप फ्रेम स्ट्रक्चर बनवा रहे हैं या फिर लोड बियरिंग स्ट्रक्चर बनवा रहे हैं, आपको फाइबर मेश देना ही है। मार्केट में आपको मुर्गा जाली या फिर चिकन मेश भी अवेलेबल है। चिकन मेश का मेरिट और डीमेरिट दोनों रहता है। मेरिट रहता है कि वो क्रैक से बचाता है, लेकिन डीमेरिट ये रहता है कि समय के अनुसार जो चिकन मेश होता है, वो रस्टिंग का प्रॉब्लम करता है, कोरोजन का प्रॉब्लम करता है, जिस वजह से वो डैमेज होने का चांसेस रहता है। इसलिए हम लोग मार्केट से फाइबर मेश को ही लगाना चाहिए। इसमें आपका जो भी चिकन मेश में प्रॉब्लम है, वो चीज़ देखने को नहीं मिलती है। तो ये सारी बेनिफिट्स आपको ज़रूर मिलेगी जब आप फाइबर मेश सारे जॉइंट्स में अप्लाई करेंगे, जिस वजह से फ्यूचर में जो भी क्रैक्स आने की संभावना है, वो बहुत ही कम हो जाती है। और सारे जॉइंट्स में फाइबर मेश अप्लाई करने के बाद ही आप प्लास्टरिंग करें। ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और इन्जॉय करें। और जब आप अपना प्लास्टरिंग का काम शुरू करेंगे, जब आप चारों तरफ जितने भी जॉइंट्स हैं वो आपका फाइबर मेश से अप्लाई हो चुका है, फिर आप जितने भी वॉल है या फिर सीलिंग है, उसमें आप सीमेंट का एक स्लरी बना लें, और उसके बाद फिर वो सारा सीमेंट का स्लरी आप अप्लाई करें जितने भी वॉल और सीलिंग है। उसके बाद ही फिर 1:4 1:5 का जो रेशियो है, वो आप वॉल में अप्लाई करें, और 1:3 और 1:4 का जो रेशियो है, वो आप सीलिंग में इस्तेमाल करें। अगर आप इस तरह से सारा चीज़ को रखते हैं, जो भी मोटार रेशियो है, तो आपका प्लास्टरिंग बहुत अच्छे तरीक़ा से होता है, और फ्यूचर में कोई भी तरह का क्रैक्स या फिर